हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम लोग बात करेंगे कि जैसे जैसे वेदर चेंज हो रहा है वैसे वैसे बच्चे को सर्दी, खांसी, जुकाम हो जाता है। तो इन सारी चीज़ों से हम लोग अपने बच्चे को कैसे बचाएं। जैसे वेदर चेंज होता है इसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट बच्चों में पड़ता है, बच्चों को तुरंत इफेक्ट करता है। जब वेदर चेंज होता है तो हम लोग अपने बच्चे को कैसे बचा सकते हैं, इन टोटल टॉपिक पे डिस्कशन आज हम लोग करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने के पहले दोस्तों, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि पहली बार आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसको सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्रिप्शन और लाइक ये दोनों बिल्कुल फ्री है। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक। जैसे जैसे वेदर चेंज हो रहा है, बदलते मौसम में हम लोग देख रहे हैं कि इसका सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट बच्चों पे पड़ता है। बच्चे बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं। जब ठंड से गर्मी आती है या फिर गर्मी से बरसात का मौसम आता है तो ये जो बीच का जो टाइम होता है इस टाइम में सबसे ज़्यादा बच्चे के बॉडी के ऊपर इफ़ेक्ट होता है। इसका सबसे ज़्यादा बच्चे बीमार होते हैं इस टाइम पे। तो इन सारी चीज़ों से हम लोग अपने बच्चों को किस तरीके से बचा सकते हैं कि हमारे बच्चे बीमार नहीं पड़े हैं। बच्चों में सबसे ज़्यादा हाइजीन मेंटेन करना है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। अगर थोड़े से बड़े बच्चे हैं, जब वो बाहर खेलने जाते हैं तो जैसे ही वो खेल कर आए तो अच्छी तरीके से क्लीन करना है, डेटॉल वगैरह से उनके बॉडी को साफ़ करना है और रेगुलर बच्चों को हैंड वॉश कराते रहना है। रेगुलर हैंड वॉश कराना बच्चों को बहुत ज़रूरी है। हमेशा आप देखोगे कि छोटे बच्चे हो या बड़े बच्चे हो हमेशा अपनी फिंगर को मुँह में डालते रहते हैं। तो अगर उनके हाथों में गंदगी है, उनके हाथों में अगर नेल्स में या हाथों में अगर गंदगी लगी है, बच्चे अगर मुंह में उंगली डाल रहे हैं या फिर मुंह में कुछ भी डाल रहे हैं तो उसकी वजह से वो बच्चों के मुंह के थ्रू बच्चे के बॉडी के अंदर चला जाता है। और या फिर बच्चे की जो भी चीज़ें होती हैं, खेलने की चीज़ें या बच्चे के जो भी कपड़े हैं, बच्चे के कपड़े हमेशा डेटॉल में वॉश करना चाहिए। आज जो भी आप यूज़ करते हैं उन चीज़ में बच्चों के कपड़े हमेशा उस चीज़ में वॉश करने चाहिए और बच्चे के कपड़े हमेशा अलग से वॉश करने चाहिए। तो बड़ों के कपड़े और बच्चों के कपड़े एक साथ मिक्स करके वॉश नहीं करना चाहिए। 2 दिन गर्मी होती है, उसके बाद फिर बारिश हो जाती है या फिर ठंड का मौसम आ जाता है। तो बहुत ज़्यादा ये भी नहीं करना है कि अगर बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है तो बच्चे का पूरा स्वेटर और बच्चे को हाफ कपड़ा पहना के घुमा रहे हैं, अचानक से 2 ही दिन बाद फिर ठंडी अचानक से हो जाती है। तो बच्चे को कभी भी नहीं पहना है। ऐसा नहीं कि अगर ठंडी से अगर गर्मी की तरफ वेदर जा रहा है तो अगर 2 दिन गर्मी हो गई है तो बच्चे को बहुत ज़्यादा गर्मी वाले कपड़े अचानक से नहीं पहनाने चाहिए। एटलीस्ट बच्चे को फुल स्लीव्स के कपड़े हमेशा पहना के रखिए। अभी फ़िलहाल अगर ठंड से गर्मी के साइड जा रहा है तो बीच का जो ये जो टाइम होता है इसमें 2-3 टाइप का वेदर होता है। 2 दिन आपको गर्मी हो जाएगी और 2 दिन के बाद फिर सर्दी हो जाएगी, फिर अगर बीच में थोड़ी सी बारिश भी होने लगती है। तो यही जो बीच का जो टाइम है ये बच्चे के बॉडी को सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है इन सब चीज़ों का। तो बच्चे को हमेशा फुल स्लीव्स के कपड़े हमेशा दें। ठीक है, गर्मी हो रही है तो स्वेटर नहीं पहनाए हैं, लेकिन बच्चे को एटलीस्ट फुल स्लीव्स का कपड़ा हमेशा दें। बच्चा रात में सोता है, उसको गर्मी लगने लगे, चादर या ब्लैंकेट ओढ़ना नहीं चाहता, ढकना नहीं चाहता है, वो ब्लैंकेट से ढकना नहीं चाहता है अपने बॉडी को। तो बच्चे को एटलीस्ट सोने के टाइम फुल स्लीव्स के कपड़े या फिर पजामा बच्चे को पहना के सुलाइए। क्यों, अगर बच्चा अगर ढका भी नहीं है, ढककर सो भी नहीं रहा है तो एटलीस्ट वो जब सो रहा है तो उसको सर्दी ना लगे। क्योंकि वेदर जैसे चेंज होता है तो आप उस टाइम पे देखिएगा कि अचानक से थोड़ी देर के लिए गर्मी हो जाती है, थोड़ी देर के लिए सर्दी लगने लगती है। तो बेटर है कि बच्चे को कवर करके रखिए। हमेशा बच्चों को गर्म पानी देना है। कभी भी बच्चा पानी मांग रहा है, कभी भी बच्चा बाहर से खेल कर आया है तो बच्चे को हमेशा गर्म पानी ही देना है। बच्चे को ठंडा पानी नहीं देना है, गर्म पानी ही देना है बच्चे को। जरा बच्चा गर्म पानी नहीं पीना चाह रहा है तो पानी को आप बॉईल करके अलग बर्तन में रख लें, हल्का बिल्कुल वार्म करके उसको दें। इससे क्या होगा कि बच्चे को सर्दी, खांसी, कफ ये सब होने के चांस बहुत कम रहेंगे। बच्चे को हमेशा मॉस्किटो से बचाना है। बच्चा अगर बाहर भी खेलने जा रहा है या घर पर भी है, मॉस्किटो से हमेशा बच्चों को बचाना है। बच्चे को बादाम रोज़ खिलाएं क्योंकि बादाम की तासीर गर्म होती है तो इससे बच्चे के बॉडी के अंदर गर्मी भी मिलती है और ये बच्चों के ग्रोथ के लिए भी अच्छा है। बच्चे को सूप दें, आप किसी भी चीज़ का सूप दे सकते हैं। ये बच्चे के गले को क्लियर रखता है, सर्दी खांसी होने से बचाता है बच्चे को। आप किसी भी चीज़ का सूप दे सकते हैं, वेजिटेबल सूप दे सकते हैं, मिक्स वेजिटेबल सूप दे सकते हैं, चिकन सूप दे सकते हैं या फिर गाजर का सूप बना के दे सकते हैं। आप किसी भी चीज़ का सूप बना के बच्चों को दे सकते हैं। और थोड़ा कुछ भी दीजिए, लिक्विड चीज़ सूप दीजिए या
सूप भी दीजिए तो आप बच्चे को गर्म थोड़ा गुनगुना दीजिए बच्चे को। और अगर सूप में हमेशा लहसुन ज़रूर ऐड कीजिए। जिस भी फ्रूट में विटामिन सी होता है वो बच्चों को दीजिए, इससे बच्चों को बहुत फ़ायदा भी होगा। या फिर आप बच्चे को खिचड़ी खिला रहे हैं या दलिया खिला रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा नींबू निचोड़ कर दीजिए। बच्चे की मालिश रेगुलर करनी है आपको, ऐसा नहीं कि आज गर्मी हो रही है तो आज रहने देते हैं कल मालिश कर देंगे, नहीं। बच्चे की मालिश रेगुलर मालिश करनी है आपको। जैसे आप मालिश करते थे बच्चे की मालिश को बंद नहीं करना है, बच्चे की रेगुलर मालिश करनी है आपको। मैंने कुछ होम रेमेडीज़ बताई है इसके बारे में, अगर बच्चे को सर्दी खांसी हो चुका है उसके लिए भी, और अगर बच्चे को सर्दी खांसी नहीं हुआ है तो उसको आने से हम लोग कैसे रोकें, इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है। तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक दे दूंगी, आप वहां जाकर के चेक कर सकते हैं। बच्चे को अजवाइन और मस्टर्ड ऑयल की मालिश आप बच्चे को दे सकते हैं। और अगर बच्चा माँ का दूध पी रहा है तो मदर को हल्दी वाला दूध पीना है और अजवाइन अपने खाने में इंक्लूड करना है। और ऐसा नहीं है कि बच्चे को थोड़ी सी गर्मी हो गई या थोड़ी सी सर्दी हो गई तो बच्चे को नहीं नहलाना है, बच्चे को रेगुलर नहलाना है। और ये ज़रूरी नहीं है कि आप बच्चों को रोज़ सर पे से ही नहला रहे हैं। फेस को अच्छी तरीके से क्लीन कर दिया और यहाँ से बच्चे को नहला दीजिए। बच्चे को गंदगी से दूर रखें, बच्चा जितना साफ रहेगा उतना अच्छा है। बच्चे के खाने पीने पे ध्यान दे रहा है, थोड़ा सा बच्चे के थोड़ी गर्म चीज़ें दे, बच्चे को बादाम दे, सूप दे बच्चे को। अगर बच्चा आपका एग खाता है तो बच्चे को एग दे, बच्चे के खाने में एग इंक्लूड करें। बच्चे को कभी भी कुछ ऑयली चीज़ें दे रहे हैं, मान लीजिए जैसे कि कभी पकौड़ियाँ वगैरह अगर बच्चा खा रहा है तो उस टाइम पे बच्चे को तुरंत ऑयल के साथ पानी नहीं देना है, वो कफ बच्चे के बॉडी के अंदर कफ बनाता है वही चीज़। तो कुछ भी ऑयली चीज़ आप बच्चे को दे रहे हैं तो उस टाइम पे पानी बच्चे को नहीं देना है, क्योंकि ऑयल और पानी मिक्स होके वही कफ बना देता है बच्चे को। तो अगर मान लीजिए बच्चा जिद कर रहा है और बच्चा नहीं मान रहा है, उसको पानी चाहिए, तो थोड़ा सा गर्म पानी दे बच्चे को। ऑयल और वाटर का कॉम्बिनेशन एक साथ बच्चे को बिल्कुल भी नहीं देना है। अगर बच्चा बहुत ज़्यादा जिद कर रहा है तो उसको थोड़ा सा गर्म पानी बस दे दे उस टाइम पे। आप अगर थोड़ा सा गुनगुना पानी उसको देंगे तो उससे कफ होने का चांस नहीं रहेगा। और अगर किसी भी रीज़न से बच्चे को अगर कफ है तो उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वो वीडियो आप लोग ज़रूर देखें। बहुत सारी चीज़ें मैंने बताई है कि आप बच्चे को स्टीम बाथ दे सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेक कर सकते हैं। बच्चे को दूध अगर आप दे रहे हैं तो दूध भी थोड़ा सा गर्म दे बच्चे को, बिल्कुल भी ठंडा दूध नहीं दे, अवॉइड करें। कुछ भी लिक्विड चीज़ देना है बच्चे को, खिचड़ी दे, दलिया दे, कुछ भी दे, सूप दे, कुछ भी दे, थोड़ा गुनगुना दे, थोड़ा गरम दे बच्चे को। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।